गुड मॉर्निंग। ये सर हमारे पास आए थे जिनको लो बैक पेन की शिकायत थी और काफ़ी यंग हैं, आईटी सेक्टर में काम करते हैं, प्रोलॉन्ग सिटिंग इनका जॉब है, प्रोफाइल है, उसकी वजह से चलने में बहुत दिक्कत थी, चलने में काफ़ी परेशानी थी, वॉक नहीं कर पा रहे थे। मैंने इनको एमआरआई के लिए लिखा था कि आप एक एमआरआई कराइए बिकॉज ही इज़ हैविंग रेडिएटिंग पेन फ्रॉम दिस एरिया टू लेग्स, जिसका सिम्टम था। और प्लस जो फिजिकल एग्जामिनेशन होते हैं, हमने फिजिकल एग्जामिनेशन किया, इनका एसएलआर पॉजिटिव था और बाकी टेस्ट पॉजिटिव थे, ऑर्थोपेडिकल टेस्ट होते हैं वो सारे पॉजिटिव थे। तो हमको ऐसा लग रहा था कि इनके डिस्बल्ज हो रखा है इधर, जिसके लिए एमआरआई के लिए बोला, बट इन्होंने एमआरआई नहीं कराई। बाई एनी रीज़न हो सकता है, कुछ रीज़न हो, लेकिन सर ने ट्रीटमेंट हमारे यहाँ कंटिन्यू रखा। अभी 5-10 दिन ये रेगुलर हमारे पास ट्रीटमेंट ले आए हैं और हम सर से ही जानना चाहते हैं कि व्हाट इज़ योर एक्सपीरियंस इन 5-10 दिनों में, कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा, थोड़ा सा जानना चाहते हैं। स्टार्टिंग में जब आया था मैं तब बहुत पेन था मेरे बैक में, और उसके बाद यहाँ पे जब फिजियोथेरेपी कराई है तो उससे मेरे को काफ़ी रिलीफ है अभी। तो स्टार्टिंग में तो बैठ नहीं पा रहा था, बट अभी मच बेटर है। इधर भी जो भी आपकी थेरेपी वगैरह हुई, उसमें एक कम्बिनेशन थेरेपी आपकी हुई है जो कि मैं देख पा रहा हूँ, जिसमें हमने कपिंग भी किया, एडजस्टमेंट भी मैंने किया था आपका एक बार, और ड्राई नीडल थेरेपी भी आपकी हो रखी है, ट्रैक्शन भी हुआ, बाकी चीज़ें भी हुआ। तो एक जो नया तरीके का आपको कॉन्सेप्ट मिला यहाँ पे ट्रीटमेंट का, मिक्स ट्रीटमेंट, व्हाट विल बी योर व्यू फॉर दैट? काफ़ी यूनिक है, डिफरेंट है, और डिफरेंट थेरेपी से अलग अलग मसल पे वर्क होता है, तो वो मच बेटर चीज़ है और जल्दी रिलीफ मिलता है। अच्छा, एक चीज़ और जानना चाहते हैं, क्या ये ड्यूरेशन में हमने कोई आपको पेन किलर, स्टेरॉइड, मेडिसिन, कुछ इंजेक्शन, कुछ ऐसा कुछ दिया आपको? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। तो जो अभी हम एक मिशन पे काम कर रहे हैं, दैट इज़ ड्रग फ्री एंड पेन फ्री। तो जो बिना मेडिसिन के, बिना पेन किलर के आपको इतना रिलीफ हमने दिया, जो आम पब्लिक है उसके लिए व्हाट विल बी योर मैसेज, जो मेडिसिन खा खा करके परेशान है, पेन किलर लेकर के परेशान है, स्टेरॉइड लेकर के परेशान है, और दे आर गोइंग फॉर सर्जरीज ऑल्सो, अननेसेसरी सर्जरीज बहुत हो रही हैं, जो पेशेंट्स हैं और भटक रहे हैं, व्हाट विल योर मैसेज टू पब्लिक? मैं यही कहूँगा बस कि डेफिनेटली गिव इट अ ट्राई। ये बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है, आप ट्राई करो एक बार। चलिए ठीक है, थैंक यू सर। एक परमिशन चाहिए कि वीडियो दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? हाँ हाँ, डेफिनेटली। चलिए सर, कहीं कभी हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे जिसमें हम नेक का एडजस्टमेंट करेंगे और थोरेसिक और लोअर बैक का भी करेंगे, प्लस इनके एक्सरसाइजेज वगैरह भी हम करा रहे हैं, एक्सरसाइजेज वगैरह भी कराएंगे, और ईश्वर से यही मनाते हैं कि आप पूरी तरीके से ठीक होकर के जाएँ। ठीक पाएंगे नहीं, बॉडी को लूज रखेंगे, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, एक लंबी सांस छोड़िए, बस, पेट के बल, फाइन एडजस्टमेंट, कोई फोर्स नहीं, रिलैक्स, दोनों पीछे आराम से, ढीला छोड़ेंगे, ढीला ढीला ढीला, एक लंबी सांस छोड़िए, ढीला, गुड, रिलैक्स, गर्दन एक तरफ रखेंगे, उठेंगे नहीं, आराम से रहेंगे, ठीक है। एक लंबी सांस छोड़ेंगे, पूरा छोड़िए, ढीला छोड़िए, और ढीला छोड़िए, ढीला ढीला ढीला, गुड, और ढीला छोड़िए, ढीला, गुड, और ढीला, थोड़ा वॉक करके आइए, कंफर्टेबल, हाथों को ऐसे रखेंगे, एकदम रिलैक्स रखेंगे, ढीला, थोड़ा सा आगे आ जाइए, हल्का सा कमर आगे करिए सर, कमर खसकाइए, हाँ, बस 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 बस, और बस, रिलैक्स, यहाँ से रिलैक्स, कंफर्टेबल रखिए, बॉडी को लूज रखिए, ढीला छोड़िए, और ढीला, गुड, ढीला ढीला ढीला, और ढीला छोड़िए, ढीला, ढीला छोड़िए, और ढीला छोड़िए, रिलैक्स छोड़ेंगे, इधर की शॉर्टिंग हो रखी है, देखो, ढीला छोड़ेंगे, ढीला, और ढीला, टॉवल दे दो, टॉवल। एक कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किया जिसमें से 1 से 1.5 मिनट का ही ट्रीटमेंट टाइम लगा, उससे ज़्यादा हमने टाइम नहीं लिया, और इनका नेक का भी एडजस्टमेंट किया, थोरेसिक का भी किया, लोअर बैक का बहुत बढ़िया एडजस्टमेंट हुआ, जिस हिसाब से सर का थोड़ा सा वेट है उस हिसाब से एडजस्टमेंट करने में थोड़ी सी दिक्कत आती लोअर बैक में, लेकिन बहुत अच्छी एडजस्टमेंट हुआ। तो अभी जो एडजस्टमेंट किया सर, उसके बाद अभी वॉक करा है, हाउ यू आर फीलिंग? मच बेटर, काफ़ी अच्छा लग रहा है, चलिए ठीक है, थैंक यू।